हैदराबाद में मूसलाधार बारिश की वजह से सड़कें झील में बदल गई। मूसलाधार बारिश के दौरान सड़कों से गुजरना जान जोखिम में डालने के बराबर है। ये मंजर मुशीराबाद के पारसी गुड़े का है। बारिश के दौरान स्कूटर राह गुजर रहा था कि मुखालिफ सिम से पानी की लहर ने इसे बहा दिया। मकामी लोगों ने इसे बचा लिया, वरना वो सैलाब के पानी में बह जाता। मूसलाधार बारिश के दौरान आवाम को मशवरा दिया गया है कि वो घरों में रहें और गैर ज़रूरी तौर पर बाहर ना निकले, वरना हादसात पेश आने का खदशा रहता है। हाँ, रुको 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 जाओ यार, रुको रुको भाई। फोन मत दे। ये బండి ఏడ కంట్రోల్ అరే బండి వదిలే బాబు, ఎంతగానో పోతున్నా కదా అవసరం